जय जगन्नाथ। आज मुझे करी चिकेन पकोड़ा। देखो मु बोनलेस चिकेन नहीं जाइए। चिकेन पकोड़ा करने चिकेन भल भाव धोई देती। कॉर्नफ्लोर देदेली 2 चामच आउ मैदा 2 चामच। जी कॉर्नफ्लोर नवा मैदा नवा 1 केजी चिकेन नहीं आपण से अनुसार देखीदे। देखु तापर अदा रसुण पेस्ट देदेली। तापर पियाज देदेली कटा चॉपिंग पियाज। देखो लंबा लंबा साइज की पकोड़ा बहुत भल लगे। तापर धनिया पत्र पुदीना पत्र देदेली और कंचा लंका भी देली छोट छोट काट देची। तापर काश्मीरी लाल मिर्च देली। तापर स्वाद अनुसार लुण नहीं जावा। तापर टिके सोया सॉस देली। तापर टिके विनेगर। और टिके टमाटो सॉस नहीं ची। तापरे गोटे अंडा आपण चिकेन देखी नवा अंडा देवे। जदि अधिका करते से अनुसार अंडा आउ 2टा गोटाई देवे। गोटे अंडा तापर सबको एमती गोलेदेवा मैरिनेट कर रखीदेवा। मु प्राय घंटाए पूरा रखीदे। संध्यार कली खरा बेलू कर रखीदेली। देखु पूरा घंटाए रखीदे। काटिकी घोरेदेली। घोरेला जिते मु करवा से माने गोल मर्च गुंड देदेली। देखु खड़ की छेची देची गोल मर्च जी भल लगे। पूरा पाउडर कले भल लगे नहीं। तापर कड़ाई बसैबा। कड़ाई मु तेल नहीं गली छाणीबा पई। कड़ाई तेल जमी ताती जीव आमे पकोड़ा पकेबा। देखु तापर आमे लो मीडियम फ्लेम रखी। तापर पकोड़ा पकेबा। देखु सब गुरा को एमती पकईदवा। आपण पूरा लो मीडियम रे छाणीबे। तापर एपट सेपट करदे। आपण माने जो पीस नहीं पारे मु आउथरे देखईदे लेग पीस रे एटा बोनलेस चिकेन ने पकोड़ा करछि। बहुत भल हबो। बहुत टेस्ट लागियो। देखंतु आपन जदि वीडियो मोर भल लागुथिबो टिके पसंद थिबो तारे सी भल लागिबो ताले गोटे लाइक या गोटे सब्सक्राइब कर दियंतु। वीडियो को संपूर्ण भाव देखिए। मोर अनुरोध आपण मन तो बहुत भल थिबे। देखंतु एमती एपट सेपट करी पकोड़ा हे जिवो। आपण जदि मु जेमती करछि आपण जदि सेही टाइप रो करिवे बहुत भले। बर्तमान पकोड़ा होची बहुत बढ़िया वासना आसुची। देखंतु बर्तमान पकोड़ा हे गेलानी। देखंतु तापर आमे छाणी दबा। एमती सब भल भाव छाणी दबा। आउ जेती चिकेन अच्छी ताकू भी पकोड़ा करदबा। मु सब कही जी मैदा दबा से कॉर्नफ्लोर दबा। चिकेन देखिकी दबा। चिकेन अधिका थी सेमती अधिका देवे। देखो बर्तमान हो गलानी पकोड़ा रेडी। वर्षा पागरे चिकेन पकोड़ा केते मस्त लगे। बहुत भल लगे। आपड़ ये टाइप करूँ। आ तार जो पुदीना आ जो धनिया पत्र कंचा लंका जो बासना बहुत भरी भरी आसो। जय जगन्नाथ।